Yatra being complete, the 19th would be the date of notification for the first phase, nominations till 27th, scrutiny on the next day 28th, and date of poll will be 18th of September, and it's a Wednesday. We are also keeping that in mind, not keeping Fridays and Mondays to give a longer holiday spell. Second phase would be on 29th of August, and the statutory period of nominations and all, poll being on 25th of September. And phase 3, nomination on 5th of September, and every voting finishing on 1st of October. So, counting would be on 4th of October, and everything would be over, bind up on 6th of October. We can show you the map also. It's how the scheduling is being done. The yellow portion is first. The yellow portion would have the districts of Kishtwar, Ramban, Doda on this side, Jammu side, and Anandnag, Pulwama, Shofian, and Kulgaon in the valley. The second phase would be Gandhabal, Srinagar, Badgaon in the valley side, and on the Jammu side, Poonch, Rajouri, and Riyasi. And then the forces move up. So North Kashmir in the upper regions, and also the Jammu and Udhampur, Samba, and the Katua region. This is what would be the schedule there. If we come to the schedule of Haryana, Haryana would be in the last phase, exactly coinciding with the third phase of J&K, nomination being on 5th of September, last date of making nomination on 12th of September, date of poll 1st October, and date of counting coinciding with J&K on 4th of October, everything to be over on 6th of October. So friends, and through you, we appeal to all the voters of Haryana and J&K to participate in largest possible number in the Festival of Democracy. Thank you. Thank you. Thank you, sir, for the very comprehensive briefing. Now we will have the round of questions. I would request every one of you to please raise your hand, whoever wishes to ask a question. The mic. We will. Excuse me, please. The person in the second row, green t-shirt. Please introduce yourself also. Yes, please. सर मेरा नाम ताबिश कमाल है मैं जम्मू कश्मीर के गुलिस्तान और जेके चैनल से हूँ मैं पूछना चाहता हूँ कि आज उमर अब्दुल्ला ने एक सवाल उठाया कि जो ट्रांसफर पोस्टिंग हुई है वो बायस्ड हुई है उस पर इलेक्शन कमीशन क्या करेगा और दूसरा ये कि अमरनाथ यात्रा में बहुत ज़्यादा डिप्लॉय वहाँ पर फोर्सेज हैं तो अब आप लोग कब वहाँ पर फोर्सेज डिप्लॉय करेंगे जिससे लोग इंश्योर हो सके मतलब कि वो सुरक्षित हैं महफूज हैं और वोट करने के लिए बाहर निकले Please give the mic to the media person in the purple shirt. मैं संजय शर्मा हूं आज तक से मेरा सवाल यह है कि महाराष्ट्र विधानसभा का कार्यकाल भी 25 को ही समाप्त हो रहा है 26 नवंबर अक्टूबर नवंबर को तो क्या वजह है कि इसके साथ ही चुनाव नहीं कराया जा रहा है तो राजनीतिक हलकों में कहा जा रहा है कि ये कोई पॉलिटिकल कुछ ऐसा है तो निर्वाचन आयोग क्या सोचता है इस बारे में बहुत आसान है ये कहना और आपका पूछना भी प्लीज गिव द माइक टू द पर्सन बहुत ही आसान है पूछना इन द ब्लू शर्ट आई विल आंसर सेकंड लास्ट रो हेलो सर नीरज हूँ न्यूज 18 इंडिया से हमारा सवाल है कि जम्मू क्षेत्र में हाल के वक्त में आतंकी गतिविधियां बढ़ी हैं और आपने कहा भी था अपने चुनाव दौरे के दौरान जम्मू कश्मीर में कि बाहरी शक्ति हो या आंतरिक शक्ति कोई भी चुनाव को रोक नहीं सकती इस बार जम्मू कश्मीर में आतंकवादी गतिविधियां जो बढ़ी हैं वो कितनी बड़ी चुनौती है और दूसरा हमारा एक सवाल है कि पहले भी ऐसे
चुनाव कार्यक्रम रहे हैं कि जब एक साथ अवधि खत्म हो रही है, जैसे हरियाणा और महाराष्ट्र की एक साथ खत्म हो रही है। तो जम्मू कश्मीर और हरियाणा में चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया, सवाल जवाब का सिलसिला चल रहा है। न्यूज 18 के ही जो नीरज हैं वो सवाल भी पूछ रहे हैं, जिस तरह से घटनाएं आई हैं इन तमाम चीजों से तर बड़ी खबर यह कि जम्मू कश्मीर में चुनाव तारीखों का ऐलान हो गया है। 3 चरणों में यहां पर मतदान होगा। जम्मू कश्मीर के चुनाव इस वजह से 18 सितंबर से चुनाव का सिलसिला शुरू हो जाएगा। 18 सितंबर, 25 सितंबर दूसरे चरण की वोटिंग और 1 अक्टूबर को तीसरे चरण का चुनाव होगा। सुप्रीम कोर्ट ने 30 सितंबर तक चुनाव यहां करवाने के निर्देश दिए थे। 4 अक्टूबर को जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के जो नतीजे हैं दोनों ही जगह के वो आ जाएंगे, जम्मू कश्मीर और हरियाणा में। जम्मू कश्मीर में 3 चरणों में मतदान होंगे। जम्मू कश्मीर के मतदान इसलिए भी 90 सदस्यीय ये विधानसभा होगी, ये इस वजह से भी बेहद महत्वपूर्ण है, 2014 के बाद से यहां इलेक्शन नहीं हुआ है, एक बात। दूसरी बात के 2019 में 370 हटने के बाद ये इलेक्शंस हो रहे हैं। जम्मू कश्मीर में 3 चरणों में चुनाव, 87 सीट यहां पर है। पहला चरण 18 सितंबर, दूसरा 25 सितंबर, तीसरा 1 अक्टूबर और नतीजे यहां के आएंगे 4 अक्टूबर को। तो बेहद महत्वपूर्ण ये चुनाव है और इतिहास में दर्ज होने वाले चुनाव। इसी को लेकर इलेक्शन कमीशन ने तारीखों का ऐलान कर दिया है। जम्मू कश्मीर में 87 सीटों पर चुनाव और इलेक्शन कमीशन की प्रेस कॉन्फ्रेंस इस वक्त जो चल रही है, जिसमें सवाल जवाब के सिलसिले चल रहे हैं। जम्मू कश्मीर हरियाणा में चुनाव तारीखों का ऐलान हो गया है। हरियाणा की सभी सीटों पर 1 अक्टूबर को वोटिंग हो जाएगी, नतीजे 4 अक्टूबर को आएंगे और जम्मू कश्मीर में 3 चरणों में चुनाव करवाए जाएंगे। इसे लेकर जानकारी और जानकारी के बाद अब सवाल जवाब का सिलसिला। राजीव कुमार सीईसी वो सवालों के जवाब दे रहे हैं। जम्मू कश्मीर में 3 चरण, हरियाणा में 1 चरण, दोनों ही जगह पर। हरियाणा में 90 सदस्यीय ये विधानसभा है और 46 इसका जादुई आंकड़ा है। और जम्मू कश्मीर में 3 चरणों में चुनाव। विनीत हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सीधा विनीत के पास आपको लिए चलेंगे। तो विनीत, आखिरकार ऐलान हो गया और बेहद महत्वपूर्ण ये चुनाव होने वाले हैं, किसी इतिहास जैसे ये होंगे, क्योंकि 370 हटने के बाद पहली बार यहां पर ये जो चुनाव है होने जा रहे हैं। विनीत जी, निश्चित तौर पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो चुनाव होंगे जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें तो काफी ऐतिहासिक चुनाव जो होंगे। जैसा कि हम मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार को सुन रहे थे, तब उस वक्त उनका साफ तौर पर कहना था कि अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें तो वो काफी महत्वपूर्ण चुनाव हो जाता है। इसके साथ ही साथ उन्होंने जिस तरह से चर्चा की, उन्होंने लोकसभा चुनाव के अनुभव की चर्चा की और साफ तौर पर कहा कि लोगों ने वहां पर बैलेट को चुना है, न कि बुलेट को चुना है। साफ तौर पर जिस तरह से अगर हम देखें पिछला जो लोकसभा चुनाव 2024 का हुआ, वहां पर जिस तरह जम्मू कश्मीर में वोट डाले गए और जितने उत्साह के साथ लोगों ने वोट डाला, इस पर काफी प्रसन्नता जो है वो राजीव कुमार ने जताई है। और साफ तौर पर उन्होंने कहा कि लोगों ने जो है वो काफी संख्या में मतदान किया। दो बड़ी जगह है जो राजनीतिक तौर पर बहुत हॉट स्टेट है, एक उत्तर प्रदेश है, उसमें एक मध्य प्रदेश है। यहां पर बाय इलेक्शंस भी कुछ होने हैं, इसे लेकर शायद स्थिति साफ नहीं है। मेरा ख्याल है वो बाय इलेक्शन को लेकर अभी किसी तरह का ऐलान नहीं हुआ है। विनीत जी, निश्चित तौर पर अभी जो है वो अभी राजीव कुमार ने इसको लेकर के उत्तर प्रदेश की बात करें, या फिर अगर हम बात करें मध्य प्रदेश की बात करें, या फिर अगर हम बात करें वे छत्तीसगढ़ से में भी, वे जिस तरह से बृजमोहन अग्रवाल जो है वो सांसद बन गए हैं और उनकी सीट भी जो है वो भी उस पर भी चुनाव होना है, उसको लेकर के राजीव कुमार ने जो है वो कुछ नहीं कहा। क्योंकि अगर हम बात करें मध्य प्रदेश की बात करें या फिर छत्तीसगढ़ के बाय इलेक्शन की बात करें, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण यहां पर यह हो जाता है क्योंकि सभी की नजर जो है वो दुनिया की नजर जम्मू कश्मीर के चुनाव को लेकर के है और राजीव कुमार ने इसी को लेकर के अपनी बात जो है वो कही है। जम्मू कश्मीर के चुनाव की बात कही है, 3 चरणों में वहां पर चुनाव होगा। और इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें हरियाणा में की बात करें, तब वहां पर भी जो है वो 1 चरण को चुनाव होगा और दोनों ही जगह
4 अक्टूबर को जो है वो काउंटिंग होगी और उसी के बाद पूरी तरह से फैसला होगा कि वहां पर किसकी सरकार बनेगी। एक बड़ी बात यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा, एक इंटरेस्टिंग फिगर जो है वो राजीव कुमार शेयर कर रहे थे। उनका साफ तौर पर कहना था कि अधिक से अधिक संख्या में मतदान हो, इसकी कोशिश जो है वो लगातार की जा रही है और एक मतदान केंद्र जो है वो जम्मू कश्मीर के शिकारा में बनेगा और उस मतदान केंद्र में से जो है वो 3 लोगों ही जो है वो वोट करेंगे। तो साफ तौर पर भारतीय लोकतंत्र की ये खूबसूरती है कि 3 लोगों के लिए भी एक शिकारा पर जो है वो मतदान केंद्र बनेगा और उस वाकई ये 3 लोग जो है वो शायद कई सालों तक इस तस्वीर की मिसालें भी दी जाएंगी। बहुत शुक्रिया आपका।